उत्तर प्रदेश के गोंडा जनपद में केशव नगर ग्राम सभा के घारी घाट से कैदराबाद तक सड़क मरम्मत के दूसरे दिन ही जंजर होने लगा। इस जंजर सड़क के बड़े गड्ढे की मरम्मत किया गया, जबकि छोटे गड्ढे छोड़ दिया गया। इससे राहगीरों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। रिपोर्टर अशोक कुमार गुप्ता, संवाददाता मंकापुर, गोंडा।